एक बार की बात है। एक पुरस्कून जंगल में एक बड़ा ड्रैगन रहता था। सब जानवर उससे डरते थे, लेकिन परिंदे उसके पास आकर गीत गाते थे। ड्रैगन उनकी आवाज़ से खुश हो जाता और उनके साथ आसमान में उड़ता। एक दिन शिकारी आए और परिंदों को पकड़ने लगे। ड्रैगन ने उन्हें बचाने के लिए अपने परों से आंधी खड़ी कर दी। शिकारी भाग गए और परिंदों की जान बच गई। उस दिन के बाद ड्रैगन और परिंदे सबसे अच्छे दोस्त बन गए। जंगल में फिर से सुकून आ गया और सब मिलकर गंगनाने लगे।